दूसरे स्टूडेंट का पूछना था कि आफ्टर एग्ज़ाम के बाद बीएसएफ, एससीएम और एएसआई में वैकेंसी का कितना गुना कैंडिडेट को ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और आप लोग अगर जितना वो लोग ने एक्यूरेसी मांगा है, जैसे 95 एक्यूरेसी मांगा है, तो 95 से ज़्यादा गलत हो जाए तो उसका क्या आप लोगों के टाइपिंग के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो यही सब मैं आज इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ और थोड़ा सा टिप्स भी देने वाला हूँ कि आप लोग कैसे ये गलती को कम कर सकते हो और अच्छे से टाइपिंग कर सकते हो। भाई मेन बात है कि नोटिफिकेशन में साफ ही लिखा गया है कि बीएसएफ एससीएम का भाई 10 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। यानी कि जैसे आप लोगों का वैकेंसी कितना है, 1500 है, तो 1500 का 10 गुना, 1500 का 10 गुना कैंडिडेट को यानी 15,000 कैंडिडेट को ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और एएसआई का 30 गुना बुलाया जाएगा। और ये है कि अगर हम लोग 95 से ज़्यादा अगर गलत कर लेते हैं तो हम लोग के टाइपिंग के ऊपर क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो ये थोड़ा ध्यान दो, ठीक है। अगर आप लोग 95% एक्यूरेसी लाते हो तो ठीक है भाई, आप लोगों का टाइपिंग स्पीड 35 ही चाहिए। लेकिन 95% एक्यूरेसी के बाद अगर आप लोग एक भी गलती करते हो, जैसे एक भी गलती करते हो तो 10 वर्ड्स आप लोगों का क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। डेट मीन्स अगर आप लोग एक वर्ड 95% एक्यूरेसी के बाद एक वर्ड भी अगर आप लोग गलत कर लेते हो तो आप लोग का क्या हो जाएगा, 1 वर्ड पर मिनट आप लोगों का टाइपिंग स्पीड घट जाएगा। जैसे मान लिया आप लोगों का 40 स्पीड आ रहा है, ठीक है, 40 स्पीड आ रहा है, लेकिन आपने क्या कर दिया, 95% एक्यूरेसी से क्या कर दिया, एक्यूरेसी को घटा के भाई थोड़ा कम कर दिया और आपने मान लिया 10 वर्ड गलत कर दिया। तो आपका टाइपिंग स्पीड 45 था, 40 था, लेकिन आपने जो 10 गलत किया उसकी वजह से आपका टाइपिंग स्पीड 30 हो जाएगा और आप फेल हो जाओगे। इस कारण से मैं बोलता हूँ कि भाई उसमें से कीबोर्ड में से बैक स्पेस निकाल ही दो, ठीक है। और ऐसे करके प्रैक्टिस करो कि भले ही स्पीड उतना भी ज़्यादा ना है, 60 ना है, 55 ना है, लेकिन अगर आपका स्पीड 40 भी आ रहा है और अगर आप लोग एक्यूरेसी मेंटेन करके चलते हो कि हाँ भाई मेरा एक्यूरेसी 95 या 96, 97 आ रहा है तो सही है। लेकिन गलत करने के चक्कर में भाई उसके बाद क्या हो जाएगा, अगर आप लोग एक गलती करोगे डेट मीन्स आपका 1 वर्ड पर मिनट कम होते जाएगा। ये भाई ये मैं खुद से नहीं बोल रहा हूँ भाई, ये नोटिफिकेशन में लिखा है, तो ये मत समझना भाई मैं खुद से बोल रहा हूँ। आप लोगों का नोटिफिकेशन का जो पेज है वो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, तो इसके हिसाब से। और एक बात था कि भाई मुझे पूछना था कि ऐसे क्वेश्चन आया था, ठीक है, कैंडिडेट से कि अगर जैसे 1500 वैकेंसी है, इसका आपने बोला कि 10 गुना बुलाया जाएगा, 15,000 बुलाया जाएगा। अगर 15,000 में से भाई अगर सिर्फ 1,000 कैंडिडेट टाइपिंग पास कर लेता है तो क्या और बुलाया जाएगा या वो सीट खाली होगा, खाली चला जाएगा या फिर से बुलाया जाएगा। भाई ऐसा कुछ नहीं होता। उसको क्या किया जाएगा, जो वैकेंसी फुलफिल नहीं हुआ उसको नेक्स्ट वैकेंसी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, वो खाली पोस्ट चला जाता है, ठीक है भाई। ऐसा नहीं है कि फिर से आप लोग को बुलाया जाएगा, फिर से टाइपिंग लिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ऐसा नोटिफिकेशन में कुछ भी लिखा नहीं है। तो भाई ये मान के चलो भाई एग्ज़ाम में आप लोग को अच्छा नंबर लाना ही है। अब आते टिप्स एंड ट्रिक्स पे, और एएसआई का भी ऐसा ही है, ठीक है। आप लोगों का 80 वर्ड पर मिनट आप लोग का शॉर्ट हैंड मारना है और आप लोगों का जो शॉर्ट हैंड मार चुके हो उसको आप लोगों को टाइपिंग में कन्वर्ट करने के लिए आप लोगों को 50 मिनट्स मिलेगा। डेट मीन्स आप लोगों का इनफ टाइमिंग है कि आप लोग उसको कन्वर्ट कर सको। और आप लोग क्या करना है, जैसे उसमें भी एक एक्यूरेसी का क्राइटेरिया दिया हुआ है, उससे आप लोग भी अगर गलत वर्ड
मतलब कि क्या करते हो, टाइप कर लेते हो, तो आप लोग का एक्यूरेसी कम हो जाएगा ना। डेट मीन्स आप लोगों का एक गलती पे वहाँ पर भी सेम है कि आप लोग का मान लिया शॉर्ट एंड स्पीड 85 आ रहा है, ठीक है, आप लोगों ने 5 मिस्टेक किया, डेट मीन्स आप लोगों का जो स्पीड है वो 80 आ जाएगा, लेकिन आप लोग पास हो जाओगे। लेकिन 5 से 6 कर दिया तो 79 आ जाएगा, तो आप लोगों को फेल किया जाएगा। शॉर्ट एंड थोड़ा हार्ड भी होता है, इसी कारण से उसका 30 गुना बुलाया गया है। और जो पोस्ट जैसे जितना 300 पोस्ट दिया हुआ है ASI का, तो अगर ASI में 300 पोस्ट में से क्या करेगा कि वो अगर 150 ही पोस्ट भर गया लेकिन 150 नहीं भरा, तो वो 150 क्या करेगा, अगले वैकेंसी में वो इंक्लूड करके नेक्स्ट वैकेंसी चलाएगा, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि बाद में बुलाया जाएगा, भाई इसके चक्कर में मत रहना। और आप लोग का भी मैं ट्रिक्स देने वाला हूँ कि कैसे आप लोग टाइपिंग को क्लियरली पास कर सकते हो। भाई आप लोग का इसमें ना भाई मेनली है कि स्पीड उतना मायने नहीं रखता है, ठीक है। स्पीड आप लोग 35 भी लाओ, लेकिन आप लोगों का एक्यूरेसी 95% होना चाहिए। तो भाई किसी किसी भाई का ऐसा होता है कि उनका स्पीड आ जाता है भाई 50 आ जाता है, लेकिन एक्यूरेसी बहुत कम आता है। तो भाई स्पीड क्यों देखना, भाई स्पीड को थोड़ा कम करो तो एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। और मेरा मानना है कि बैक स्पेस तो भाई निकाल ही दो कीबोर्ड से, जिससे कि आप लोगों का जो आदत है बैक स्पेस का वो हट जाएगा। जैसे मुझे पता है कि भाई बैक स्पेस अलाउ है, लेकिन किसी को लग रहा है कि बैक स्पेस अलाउ नहीं है। ठीक है भाई, आपका कहना भी ठीक है, मैं मानता हूँ RTI में दिया हुआ है लेकिन नोटिफिकेशन में नहीं दिया है। फिर भी ये बोलता हूँ कि मैं भाई बैक स्पेस का यूज़ करो ही मत, ठीक है, जिससे कि आपका भी क्या हो जाएगा, अगर बाद में बैक स्पेस मान लिया कि ऑफ रहता है तो भी आप लोग आराम से वो कर लोगे, ठीक है। तो आप लोग का आदत ही नहीं रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन इसके ऊपर भाई एग्ज़ाम में कॉम्प्रोमाइज़ मत करना, ठीक है। और इसका कटअप भी मुझे लग रहा है भाई 70 के पार तो नहीं जाएगा, क्योंकि 1500 वैकेंसी है भाई, और इसका 10 गुना बुलाया जाएगा तो 15,000 हो जाएगा। और जो मैंने मॉक टेस्ट ये सब में देखा है भाई, कैंडिडेट ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है अभी एग्ज़ाम देने के लिए, तो मुझे लगता है भाई उतना भी कटअप नहीं जाएगा। तो इसके हिसाब से भाई खुद का प्रिपरेशन करते रहो, ठीक है, और टाइपिंग का प्रैक्टिस करते रहो। सुबह 1 घंटा करना, शाम को 1 घंटा करना, सॉफ्टवेयर में भी करना ही है भाई, ठीक है। नोटिफिकेशन में ऐसा नहीं लिखा है कि सॉफ्टवेयर में होगा या पेज में होगा, तो पेज टू स्क्रीन और इसको करते रहना, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर देना है, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो फ्रेंड्स बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।